है फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी। अभी हम जो है कहीं जा रहे हैं और वो आप देखोगे कि कहाँ हम जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। तो देखते हैं हम कहाँ जा रहे हैं। यहाँ पर ये दीदी है साथ, दीदी के साथ जा रही हूँ मैं, और इन्होंने बोला कि चल पड़, तो मैं भी साथ में जा रही हूँ। और अब देखते हैं कि कहाँ जाना है हमने, वो आप आगे ब्लॉग पे देखना, ठीक है। तो मिलते हैं अभी आगे, बस ब्लॉग पे बने रहिए। फ्रेंड्स, आपने ये रास्ते तो देखे ही हैं, हमारे घर के ऊपर के रास्ते। तो वैसे यहाँ का स्थान नाम जो है मकड़ैना भी बोलते हैं यहाँ को। तो अभी हम जा रहे हैं मार्केट, पहुँचने वाले हैं, थोड़ा सा रहा तो अभी रेलवे स्टेशन आएगा पहले तो अभी हम जो है, मैंने बोला कि हम कहीं जा रहे हैं। अगर कोई जान पहचान का यहीं का होगा बंदा कोई, तो वो शायद मेरे थंबनेल को देखकर पहचान लेगा कि हम कहाँ जा रहे हैं। और वैसे हम जो है, ये हमारा कॉलेज फ्रेंड्स ट्रिप है, तो उनके साथ ही जा रहे हैं। और मेरे को भी ले जा रहे हैं। दीदी ने कहा कि अकेली हूँ मैं, तो मेरे साथ चल पड़ो। भाई भी आ रहा था पर उसका कैंसिल हो गया, तो अब मैं जा रही हूँ दीदी के साथ। तो देखते हैं कि क्या होता है आगे। और वहाँ पर ना कोई गाड़ी है ना कुछ, ना बस से, बस हम पैदल जाएंगे चलकर ही। तो देखते हैं कि मतलब क्या होता है, कितना हमको चलना पड़ेगा कि हम वहाँ पहुँचेंगे। तो सबसे पहले तो अभी हम बस स्टैंड पहुँच चुके हैं और हमने जाना है दीदी के पास। मेरे मासी की लड़की जो है वो बीमार है, हॉस्पिटल जाएंगे हम, उनको खाना देना है। तो चलते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी ये भी हमारे साथ में जाने वाले दीदी है। हेलो, हाय, हेलो। तो यहाँ पर हम पानी ले रहे हैं, बोतल। वैसे हम गर्म पानी पीते हैं, पता है कि ठंड का टाइम है और बीमार भी काफ़ी हो जाते हैं। तो मम्मा को टेंशन भी होती है कि बीमार ना पड़े, और हम अकेले ही जा रहे हैं इस बार, तो वही अपना ध्यान, सेफ्टी रखनी है। तो इसीलिए हम यहाँ से पानी ले रहे थे दीदी। और थोड़े बहुत हम फ्रेंड्स मिल चुके हैं, तो अब हम जाते हैं। अब ऊपर ये यहाँ से दीदी आए साथ में। तो अब ये सीढ़ियाँ, और ये सीढ़ियाँ भी यहाँ पर मतलब काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ से कॉलेज के लिए भी रास्ता जाता है, हॉस्पिटल भी इसी रास्ते से जाते हैं, और भी काफ़ी रास्ते हैं, लेकिन हम इस रास्ते, और ये इस रास्ते से भी हम काफ़ी ज़्यादा थक जाते हैं। ये जो आपको यहाँ पर सामने बिल्डिंग दिखाई दे रही है, अभी तो बन भी रही है साइड पे अभी। तो ये हमारी तहसील की बिल्डिंग है, तहसील है। और यहाँ पर कोर्ट वगैरह, और यहाँ पर ये गाड़ियाँ खड़ी हुई थी। अब हम ये जो रास्ता जा रहा है, ये सामने हॉस्पिटल की बिल्डिंग है जो आप देख रहे हैं। तो अब हम पहुँचने वाले हॉस्पिटल, एंटर हो गए। ये पीछे का रास्ता है, अगला मतलब वो सामने वाला रास्ता। तो अभी हम खाना देंगे दीदी के लिए, और मेरी मासी भी है साथ में। बड़ी बड़ी मासी है, उनकी बेटी जो है वो बीमार है। तो चलते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ तो कोई भी नहीं है, मेडिसिन लेने गए हो गए, चलते हैं हम। तो फ्रेंड्स, हम वापस आ गए, मतलब हॉस्पिटल से। वहाँ कोई भी नहीं था, तो शायद कहीं मेडिसिन दवाई वगैरह लेने गए हो गए, तो हम आ गए। तो फ्रेंड्स, हम जो थे 10 बजे घर से निकले थे। अब ये जर्नी करते हैं शुरू कि हम कहाँ जा रहे हैं। आपको भी पता लगेगा कि ब्लॉग पे, और मुझे भी अभी कुछ पता नहीं है कि कैसे हम जाएंगे और कितना चलने के लिए होगा, कि कब हम पहुँचेंगे, किस टाइम हम पहुँचेंगे, कुछ मालूम नहीं है, ठीक है। तो ये तो चलते वक्त ही पता चलेगा। तो चलते हैं हम। और अभी हम 10 बजे निकले थे, तो फिर देखते हैं कितना टाइम लगता है पहुंचने के लिए। और यहाँ से बिल्कुल सेम रास्ता मेरे छोटी वाले मासी है, उनके घर के लिए जाता है ये रास्ता, बिल्कुल सेम यही वाला रास्ता। तो उन्हीं के घर से होकर जाएंगे हम। तो देखते हैं, अगर उनके घर गए नहीं गए वो पता नहीं, जाना होगा वहाँ नहीं, पर यही रास्ता जाता है। और फ्रेंड्स, मतलब सबसे पहली बात तो मतलब यहाँ कोई गाड़ी वगैरह नहीं है,
हम बिल्कुल पैदल जाएंगे पूरे रास्ते पे। तो देखते हैं, मतलब गाड़ी का तो होगा ही नहीं यहाँ पर, क्योंकि आपकी रास्ता देख सकते हैं कि किस तरह का रास्ता है, ठीक है। और सभी आ रहे हैं तो देखते हैं ये तो कितना टाइम लगता है यहाँ पर। आप बने रहिए व्लॉग पे। तो हम घर पहुंच गए, लेकिन मासी घर पे नहीं है। अब हम बस ऐसे ही बोलने आए थे, अब हम चलते हैं आगे। हाँ मासी लगी पूछ बाय कर, बाय बाय पकड़ा। चलो आगे। सभी बोल रहे हैं पहुंच जाएंगे पहुंच जाएंगे, है तो अभी हम फोटो शूट करेंगे। तो फ्रेंड्स हम मतलब काफ़ी ज़्यादा थक चुके थे, इसीलिए हम जो है यहाँ पर बैठ गए थे, थोड़ी देर रेस्ट की हमने। और दीदी बुला रहे तो वो चलते हैं, यहाँ पर फ़ोटो खींचने थे तो बुला रहे थे दीदी। अब क्योंकि हम आए तो थोड़ा फ़ोटो शूट भी होना चाहिए यार, पता लगना चाहिए। और काफ़ी वीडियो तो वैसे बन ही रही है, साइड में समृति दी है अपनी वीडियोस बना रहे हैं। मैं भी कर रही हूँ नौटंकी, वीडियो बना रही हूँ। कहीं ऐड मतलब ऐसे ही शॉर्ट वीडियो बना लेती हूँ मैं, बीच में कहीं ऐड करनी हो तो वो हो जाती है। तो अब हम वापस से फिर से मतलब चल पड़े हैं। देख सकते हैं आप, यहाँ पर बिल्कुल प्लेन एरिया था, मतलब यहाँ पर ये जो दिख रहा है। और यहाँ से आपको मैंने मतलब इस सामने की पहाड़ी देखना है यार, मतलब हम कितना टॉप पे जाना है मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये जो सामने ना मतलब यहाँ पर पहाड़ी देख रहे हैं, ये देखो कितनी ऊंचाई पे यार, देखो कितनी सारी पहाड़ियाँ। और ये इधर बिल्कुल पीछे वाली बिल्कुल थोड़ी सी पहाड़ी दिख रही है, बिल्कुल एंड वाली पहाड़ी, और बिल्कुल टॉप पे जाना है हमने यहाँ पर। तो चल रहे हैं हम, और काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं यार, मतलब रेस्ट तो की लेकिन फिर भी थोड़ा सा चल रहे, फिर से थक रहे। और यहाँ पर ना मैंने पहले नहीं बताया, दी ने और समृति दीदी ने दोनों ने लकड़ी ले ली है। काफ़ी ज़्यादा थक गया है, लकड़ी का सहारा ले लिया इन्होंने। और पर मगर मतलब क्योंकि थक गए थे ना, तो और लकड़ी ने काफ़ी ज़्यादा सहारा दिया इन्हें। तो क्योंकि रास्ते भी आप देख सकते हो यार, मतलब कितने ज़्यादा रास्ते, और पत्थर ही पत्थर है काफ़ी ज़्यादा। वैसे भी आप देख ही रहे हो कि यहाँ का रास्ता किस तरह का है, मतलब पत्थर पत्थर है, काफ़ी कच्चा रास्ता है, चढ़ाई है, मतलब चढ़ने को है सीधा रास्ता ऊपर की तरफ को। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं हम। और साइड का एरिया, मतलब इस एरिया को आप देखो, एक बार कवर करो कि देखो किस तरह से, मतलब पूरे जंगल जंगल है, पेड़ लगे हुए हैं, पेड़ ही पेड़ काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर। मैंने नहीं सोचा था यार, इतना था कि दादी दादी अम्मा मान जाओ। सोनाली फोन अब बताऊँ क्या करना हमने, बिना वो करे ना हम सोनाली, चाहे जितना मर्जी था के ना, हमने उनके पास पहुंच के रुकना। क्या वो सुरीति, उनके पास पहुंच के रुकना।
सांप लिए रहने। तो फ्रेंड्स मतलब हमारी हालत जो है काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और अभी यहाँ पर बोल रहे कि ट्राली मिल जाएगी हमें। तो कैसी ट्राली वो आप देखना आगे कि किस तरह की ट्राली है वो। तो मतलब काफ़ी थक चुके हैं हम और बड़े आराम से चले। मैं समृति दी और दीदी दोनों हम तीनों ही मतलब पीछे काफ़ी और सभी आगे निकल आए। तो देखते हैं मिलती है लिफ्ट मिल जाए तो काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए तो बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि हम काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं इसीलिए। और उस ट्रॉली के बारे में थोड़ा मतलब यही है कि वो जो है हम उसे ये कह सकते हैं कि ड्राइवर लेस ट्रेन और ठेला भी उसे कहते हैं यहाँ पर। तो वो मतलब टाइम टू टाइम जाता है, वो टाइमली जाता है। अब उस टाइम पे पहले तो अब ये है कि भाई हमें यहाँ पर मिल जाएगी तो देखते हैं और आगे जाकर मैं दिखाती हूँ आपको। तो फ्रेंड्स ये सामने देख सकते हो आप, यही है ट्रॉली, यही है ट्रॉली। तो ठेला जिसे ठेला भी बोल सकते हैं, ठेला भी बोलते हैं इसको। तो ये है ट्रॉली, इसमें सीट्स हैं बैठने के लिए, सीट बनी हुई है। और अभी पता चला कि थोड़ी वेट, इन्होंने बोला कि टाइम लगेगा तो 10-15 मिनट हमको इंतज़ार करना पड़ेगा। तो रेस्ट करते उतनी देर क्योंकि हम काफ़ी ज़्यादा थक भी चुके हैं। तो फिर चलते हैं ट्राली में। तो फ्रेंड्स सामने का व्यू आप देख सकते हो कि देखो किस तरह का व्यू है। और यहाँ से ना पूरा जोगिंदर नगर जो है दिख रहा है। यहाँ हम 18 नंबर पहुँचे अभी, जगह का नाम यहाँ पर जो अभी हम यहाँ रेस्ट करें 18 नंबर बोलते हैं यहाँ को। तो देखो मतलब पूरा हर एक चीज़ यहाँ से दिखाई दे रही है, पूरा जोगिंदर नगर यहाँ से शो हो रहा है, दिखाई दे रहा है। चल जल्दी बंदे चढ़ जाते मतलब गड्डी स्लो जल्दी। मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आएगी तू मस्तानी कब आएगी तू, की जाए जिंदगानी कब आएगी तू, चलिया तू चलिया। मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, फिंगरप्रिंट भी लग रहे हैं। कब आएगी तू, की जाए जिंदगानी कब आएगी तू, चलिया। तो फ्रेंड्स ट्रॉली का सफ़र इतना ही था। 2-3 मिनट के लिए, मतलब 2 से 3 मिनट के लिए हम उस पर बैठे, ज़्यादा नहीं। लेकिन फिर भी हमको मतलब इतना है हिम्मत, मतलब थोड़ा सा हमें जो है रास्ता कम हो गया चलने के लिए क्योंकि हम बहुत ज़्यादा थक चुके हैं चल चल के। तो देखते हैं अब क्या होता है क्योंकि हमें चलना तो पड़ेगा, गाड़ी हमें मिलेगी नहीं ना, हमें पता है। तो देखते हैं अब चलते हैं क्या होता है आगे, किस तरह का रास्ता। आप देख ही सकते हो कैसा कैसा रास्ता है यहाँ पर, मतलब समतल रास्ता नहीं है यहाँ, ठीक है। चल केटी कैसा लग रहा है आपको बनता? डर लग रहा है अब तो। कैसा फील आ रहा है आपको? बहुत अच्छा। चलो कदम बढ़ाओ, एक्टिव स्टूडेंट हो आप। बस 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 रुक जा। ये क्या हुआ गढ़ मेला?
फ्रेंड्स अब हम चल पड़े हैं और जैसा कि आप देख ही रहे हैं, तो यहाँ से आपको शायद ये जो जगह लग रही है, ये जो आपको रास्ता दिखाई दे रहा है, प्लेन दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्लेन रास्ता तो है ही नहीं, मतलब नीचे का था भी थोड़ा बहुत, लेकिन ये तो जरा भी नहीं है। बिल्कुल खड़ा रास्ता है, चढ़ने के लिए है यहाँ पर। और हम काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं, इस रास्ते से बिल्कुल आराम आराम से चल रहे हैं। अब देखते हैं कि क्या होता है, कि आगे कितना रास्ता रह गया, अब हमें पता भी नहीं है, क्योंकि पहली बार जा रहे हैं, तो अब हमें पता नहीं कि कितना रास्ता है। नहीं तो पता होता कि हाँ इतना का रास्ता रह गया, चलो चलते हैं। अब बोल तो रहे हैं कि थोड़ा ही है, अब ये तो हमें चलने पर मालूम होगा कि कितना कर रहा है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो, मतलब बिल्कुल यार वही खड़ा रास्ता है यार, बिल्कुल। अभी हम बैठ गए थे तो काफ़ी ज़्यादा थक गई थी मैं। अभी आप देखो, मैं फ़ोटो शेयर किया मैंने आपके साथ, देख सकते हो बिल्कुल सीधा रास्ता है। बहुत ज़्यादा थक गए यार, मतलब बहुत ही बुरी हालत हो रखी है। नहीं होना चाहिए, साइड ठीक रहा। नहीं साइड ठीक रहा, चढ़ी एक स्प्रिंटर है, और एक दौड़ देखो, चढ़ भाई कोई पुल से कोई लगी भर्ती लगाओ, लगा चक्कर लगा, इस तो जाना पड़ेगा। हम शॉर्टकट गई रहा, तो हमने शॉर्ट रास्ता ले लिया, क्योंकि हमें पता है कि हम वहाँ से जा नहीं सकते, बिल्कुल सीधा ही रास्ता है क्योंकि वो तो। और यहाँ से भी आप देख सकते हो किस तरह का रास्ता है, तो काफ़ी ज़्यादा पेड़ है यहाँ पर, और अभी पीछे से भी आ रहे हैं। लास्ट रहेगी भाई। फ्रेंड्स अभी जो है हम ये अभी आप देख रहे हैं, फिर से हमको चढ़ना पड़ेगा ऊपर, और मतलब हम जो है बहुत बुरी हालत हो गई है, थक गए हैं, हिम्मत नहीं हो रही ऊपर जाने के लिए हमारी। बहुत ज़्यादा थक गए हैं, क्या बोलूँ मैं। दीदी चले आगे। तो फ्रेंड्स मतलब बहुत ही ज़्यादा, मतलब बहुत बुरी आदत हो गई है कि हाय, दर्द होगी पैरों में, ये तो कल ही लगेगा, पता कितना होगा। हाँ अभी आपको बर्फ़ दिखाती हूँ, यहाँ पर थोड़ा बर्फ़ है। तो फ्रेंड्स मतलब एक मन तो हो रहा है कि वापस घर चले जाना, सच में ऐसा मन हो गया था पहले, तो अभी भी कर रहा है। लेकिन देखो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये बर्फ़ बिल्कुल थोड़ी सी मिली है यहाँ पर, देखो आप। और लेकिन आप ना जैसे बारिश हो और उसके अगले दिन नेक्स्ट डे यहाँ पर आते हो तो काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ मिलेगी आपको रास्ते पर देखने के लिए। तो फ्रेंड्स मैं कह रही थी कि हाँ मन हो रहा था कि वापस घर चले जाना, लेकिन फिर यहाँ तक आए तो सोचा चलो अब चल ही पड़ते हैं। थक तो गए काफ़ी, पर अभी पता नहीं है कि कितना और चलना पड़ेगा हमें, तो देखते हैं। तो फ्रेंड्स अभी लाइव स्नोफॉल हो रहा है, आप देख सकते हो। अभी कम है लेकिन ऊपर और भी ज़्यादा होगा। थक गए यार काफ़ी ज़्यादा। इतनी खुशी मुझे आज। फाइनली यार फ्रेंड्स मतलब हम पहुंच चुके हैं विंच कैंप। तो यही जगह हम देखने आए थे, आप देख सकते हो कि हम कहां पर पहुंचे। तो इससे पहले की बात करूं कि यार मतलब मैं बोल कर बता नहीं सकती आपको, मतलब हालत की तो भाई बहुत बुरी हालत हो चुकी थी। जान यहाँ तक आ गई थी।
अभी तो धूप था ना, तो काफ़ी थोड़ी बर्फ़ जो है यहाँ पर नज़दीक इतनी दिखाई नहीं दे रही। तो फ्रेंड्स अभी जो है 2 बज चुके हैं और सबसे पहले तो हमें भूख लगी है, तो हम सबसे पहले तो खाना खाएंगे। बहुत ज़्यादा भूख लगी है यार सच में, और काफ़ी थक गए ना। तो कुछ नहीं रख तो ऐसे खाने आगे आ जाओ। तो फ्रेंड्स हमने खाना खा लिया है, अब हम आगे चलते हैं और वो आपको दिखाते हैं। पर फ्रेंड्स सबसे पहले तो यार मतलब ये बता दो कि ठंड काफ़ी लग रही है यहाँ पर, बिल्कुल ठंडा मौसम है, धूप नहीं है। हाय, तो हाथों में काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रहा है अभी। चलो अभी आगे देखते हैं, बस यही चीज़ हमने देखनी थी देखो। और हम फाइनली मतलब पहुँच गए सबसे पहले तो। हाय, पर बहुत थक गए यार। हाय, तो आप देख सकते हो कि वाह क्या नज़ारा है यार, मतलब देखना आप। अभी देखो बर्फ़ है, क्या बर्फ़ है यार। देखो पहाड़ियाँ यहाँ पर सामने दिख रही है थोड़ी सी, तो वाह यार मज़े आ गया यार सच में। काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ ही बर्फ़ है, देखो आप सारी जगह, हर जगह हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है। पर लेकिन ना ठंड बहुत लग रही है। हाय, मज़ा ही आ गया। देख सकते हैं आप मतलब फ्रेंड्स कितनी ज़्यादा बर्फ़ है, बहुत ही मज़ा है यार। सामने बिल्कुल सामने आप रास्ते पर देख सकते हो कि कैसी बर्फ़ पड़ी है, और पूरा बर्फ़ से ढका हुआ है रास्ता पूरा, यहाँ पर देख सकते हैं आप। हाय, बस अब मन कर रहा है कि यहाँ पर ना आग मिल जाती। बैग जो तू दोनों साइड पहन ले, बैग ठीक लगेगा। ये ऐसे लूं तेरे को, ये ऐसे ले ले। समझी वो जोड़ा बस अब आगे क्यों जाना। हाय मम्मी, चलो जान दे बस हो गया। जान लगे इधर से रास्ते आग रानी खेल ले, 2 फोटो मेरे ले आए थे वो। मार चलो आप इस वन में एक बार में जोड़ तो फ्रेंड्स अभी जो है मतलब काफ़ी ज़्यादा थक गए, और यहाँ पर हम आग सेक रहे हैं ना। पर यहाँ सिर को मैं बताती हूँ, दीदी है यहाँ पर और बाकी सभी इंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पर सभी है। कौन सा अबे यार काफ़ी ज़्यादा ठंड है, बहुत ठंड लग रही है, बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं सभी। चलिए चला तो फ्रेंड्स अब जो हम वापस जा रहे हैं घर। अभी काफ़ी ज़्यादा है चलने के लिए, मैं सोच रही हूँ कैसे पहुँचेंगे हम नीचे, अभी देखते हैं। अगली बार जाएंगे हम आगे। चल ठीक से ना भाई, दोनों तेज राइट पर नहीं बैठ रहे, नहीं ना उतरा है जो बोल रहा है बिंजो सब रहने। कहाँ से चलना, चलो कोई आगे चलो। घर में बोलता देख ले आप आओ गया तू भाई गिरना मत। हाँ
तो फ्रेंड्स अब हम नीचे ही मैं दिखाऊंगी जहाँ देखने के लिए होगा, क्योंकि अभी हमने चलना है तो फिसलने का भी होता है कि बर्फ़ में पाँव ना फिसल जाए। तो थोड़े से नीचे पहुँचते हैं तो फिर मैं आपको दिखाऊंगी, ठीक है। देखो कितना सारी बर्फ़ है, मतलब बहुत ही ज़्यादा बर्फ़ है। देखो आप, बहुत ज़्यादा बर्फ़ है। चलो देखो कैसा रास्ता है यार। नहीं बैग का नहीं है, तू गिर गई कहीं तो साथ में चलना पर दे दे ना। आज निकाल ले बाहर, थोड़े ठंडी आज निकाल ले, पे जाना आज के निकाल ले बाहर। चल तो सो भी चल, इकट्ठे चल। ए मजा देखने में क्यों? क्या बर्फ है। पैर दे अंदर आ जाना, डूबन में अंदर पैर। रुको मैं ना बैग को दोनों साइड लेती हूँ। आवाज तो कट भी कर लेंगे मैं आराम से। यार पैरों नीचे डूब रहे हैं। खड़ तेरे अपना फोटो खड़े वाले बाड़ी से आ रहे हैं। तो हाथ निकाल दे बाहर। हां तो पता नहीं आराम में होती ये ठीक है काम बनाया। यार क्या बर्फ है। चल मजा आ रहा है। पूरे पैर डूब रहे बर्फ के अंदर। अब खड़े रहो, तेरा फोटो नीचे खड़ रहा है। फोटो लेनी है? फोटो नहीं है, हमारे वीडियो मारू खड़ रहा है। कौन है वो, कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में तेज सा छाया। एक फोटो खींच ले, जिसकी भुजाएं। भाई एक मेरा फोटो ले लिया। दूर क्या थी, कुछ भी नहीं। फोटो लिया। नहीं समृद्धि तो पागल हो गई। अब नहीं यार, चल तो मैं बवाल कर रहा हूं। मेरे से तो कटाई मैं इस क्लास ओए मैं है टाइम मेरे फोटो ना मैं डाली नहीं नहीं आई ना, मैंने वीडियो डाली होगी तो देख। चल एक ऐसे ले ले, चल चल ओए ओए छोड़ वो तेरे कंगी करने का मत बड़ा मात्र मादी बस तो लोग से मादी पैर लगे मार ऊपर मिल जाओ सर है नहीं। रुको ना, 2 मिनट वो जब सुमित सर आए उन्होंने क्या था यहाँ स्ट्रीट। चलो वो एक्सेस जस्ट आउट एंड ड्राइव एसजी वालों को देखा है। हाँ आई ना उन सा लड़ा फोन ला। हाँ अब अच्छा लग रहा है बिल्कुल। खाना शक्ल उतर गई थी हमारी। गंदा था भाई दो बड़े पा रहे हैं, लग करना थे ये गिन लेगी सूखे है दादा डब्बा कर रेन तो चलते हैं मत चलो। ज्योति बोले कम मामा बोला शाबाश। चलो चलो चलो
बोतल नहीं फेंकनी है भाई, काम आएगी अभी नीचे तक। इनके पास भी है बोतल। दिखा देती हूँ। हेलो ऊपर गई कब देखे थे? कहाँ पे देखे? ऊपर की एरिया रात चिंता मत कर, नहीं पता ऊपर चली गई हां दरबार नहीं। हां तो सर बोलो यार सीट बन रही है। नोट नहीं दे चलना न वे मेरे को सच्ची चलने नहीं आता जैसे ऐसे गिर नहीं मैं मला लागी ना देता फिसलने सा अले येतात आके और शान पावर हाउस। जल्दी आना। साथी जल्दी चलो, थक जाना और अकेले पीछे। ये हमारा रेलवे ट्रैक है, ट्रॉली डालने वाला ट्रैक। तूने समृति इसका वीडियो देखा है यूट्यूब पे वीडियो देखा है ट्रॉली का बिना ड्राइवर से चलने वाली। वो देख यहाँ से पावर हाउस दिखाई दे रहा, पार शानन पावर हाउस। पूरा जोगिंदर नगर दिखाई दे रहा है यहाँ से ना, पर धुंध पड़ गई है ना, धुंध पड़ी हुई है ना। चल जलवाड़ वो देखो रोड, ये हरा बाग वाला रोड होगा जो दिखाई दे रहा। बस देख, बस दिखाई दे रही है ना। तो चक्कर नहीं आ रहे देख के आई। चल वो नीचे पहुंच गए समृति, चल वो पहुंच गए, हम 18 नंबर भी पहुंच गए। यहाँ पे है मेरा, वो 18 नंबर पहुंच गए भाई। यहाँ से मिली थी हमें ट्रॉली। चल समृति जल्दी चल। यहाँ पे यार मौसम ठीक है, पर ऊपर मुझे ठंड बड़ी लग रही थी, पर ऐसा लग रहा था जैसे रात ही होने वाली है। क्या डाला है मुंह में? ले लिया समृति। चढ़ाई चढ़ने गए थे वैसे मेरा जैसे ही है ये लो आ जाएंगे। चल समृति क्या कर रही है? पानी भर रही हूँ मैं। क्यों? नाजमल से आता ना स्पर्श भरती और था ना का कौन सा यार था ना और लग मतलब चाचू लगे वहां स्पर्श लग चाचू मठा तो यार सच ना 5 बजे आई थी ये कने 5:30 हो जाती ना खांदे पींदे तीन चिकन खांदे पींदे कने फिर बस जान दी कोई 105 जान थी बस 105 बजे तो सब बीच कैंप गए 4 पिंजो चले गए बस पकड़ के पुन 3 पिंजे 105 वाली यानी मत जा तेरा यार कोई जानवर है तो चलती गाना नहीं चलाता मैं करूं मोर आया जल्दी आओ। सर क्या कर रहे हैं? नेक्स्ट लो सिन्नू बिंदु जरा करना है।
सुना बोल मून खड़ तू जा चल एक बार ज्यादा पून नहीं हेलो यही था चल चल कर स्टार्ट हेलो ये है थी आली ये ऊपर आली बोल आली नहीं थी बैठ रहे दो से पहले दो थे बुन तुसे चलिए घर पुजिया अच्छा केड़ी बस हो गया अच्छा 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 ठीक है ठीक दीदी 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 अब दीदी ये दो गाल भी जाने सुनो दीदी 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 आपने फिर भी दो गाल जाने दीदी दीदी आपने करे ये भी जो तू कोई के खा लेंदे बोले अरे करे खा लेंदे बोले मैंने नहीं पूछ तक खाना खा के पूछना था नहीं पर हां नहीं पूछना पे नहीं पूछना तू सा तो फिर क्योंकि ऊपर जाकर करना क्या था हां जो मैंने नीचे खा दिया ते कहां जाके आए तू आज से आना छाड़ नहीं आया था मजा नहीं आया बाहर कैसे उस की ऐसे ठंडी हो जाएगी तेरे केड़ा मजा आया था ली ट्रोली थोड़ी बैठी पर तो आज तक पूरे बैठ रहे कसम से ऊपर तक नहीं दीदी मोई तो ये था हां तो कोई नहीं दीदी ते करने ती खा लेने वाला बोल ती खा लेने वाला देख के डी मोई तो ये थे अभी और दीदी एक्सरसाइज बड़े कर दीदी ये जीते रख कि मैं तो और थक रही थी वैसे खींचो ना मेरे हाथ पकड़िए कने ज्योति तो सच में ऐसे बोल रही दीदी बस रोड पे पहुंच के हम चल चल कहाँ है ज्योति ओ है कितना ही लग रहे हैं हम नानी आज हमारे घर में मजा लगेगा नो नहीं नहीं क्या हुआ खिड़की खुली थी ना लाइट ऑन थी तो बाहर से सारा नजारा दिखाई देता अंदर गंदी दी अंदर बैठी थी कोई शोर आया था पढ़ने मेरे पास घर आए रहे नालिया घर अच्छा तू मेरी कहानी सुना रही है दीपक नाम उस नालिया घर आओ अच्छा दीपक तो शायद यार कॉलेज गई थी फिर क्या हमें यार लोड़ी गाने नहीं आती थी एक आंटी ने सिखाई थी हमको 5-5-10 चार बंदे ट्यूशन पढ़ना ये ग्रीन पाले ये हॉस्टल बनना है ना ग्रीन छत वाला बात मुश्किल है एकदम से ओल बनना कहने दूसरे तो उधर से वाले बन गया तो हॉस्टल के लिए भी तो लोगों को बच्चों को बोलते थे कि फॉर्म भर देना मजा आया दूर मजा तो आया पर चढ़ देने लगा था ये दिन ले जाओ ना उन 2 दिन तक करता बोल दी मत तू भाई बीच के नाम पर जगह होती नहीं सुबह उठने का मजा आया ले जाना आंटी को देखे गुस्सा आंटी का तो गुस्सा ही आ गया अप्रैल फूल जनवरी होना है मैं था आंटी लग रही तो पहले तो यही लगा था जब हम ऊपर थे कि घर कैसे पहुंचेंगे लेकिन फाइनली अब हम घर भी पहुंचने वाले हैं बस मतलब यहाँ पहुंच गए ना तो अब पहुंच ही जाएंगे घर भी पहुंच जाएंगे बस थोड़ा सा रहा आप तो और यहाँ से हमारा कॉलेज भी यहाँ से दिखाई देता है तो ये साइड को सड़क जा रही है रास्ता तो ये कॉलेज के लिए और सामने जो आप एक ग्राउंड देख रहे हो ना यहाँ पर मेले भी होते हैं जोगिंदरनगर के मेले तो यहाँ पर होते हैं वो मेले और यहाँ पर देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा बच्चे आए हैं यहाँ दौड़ लगाते हैं कोचिंग लेते हैं यहाँ पर और तो थैंक यू सो मच फ्रेंड्स कि आप मेरे साथ यहाँ तक बने रहे थैंक यू सो मच और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लिया अगर आपने नहीं किया है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाय सब बाय कर दो फिर मिलते हैं हम